सो हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। और आज की हमारी वीडियो होने वाली है साउंड प्रॉब्लम पर। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। अगर फ्रेंड आप भी मेरी तरह सैमसंग का मोबाइल यूज करते हैं और आपको भी साउंड का प्रॉब्लम बार बार आ रहा है या आपके मोबाइल में आपको साउंड या रिंगटोन सुनाई नहीं देती, तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको क्या करना होगा। इसको सोल्यूशन के लिए फ्रेंड्स दो तरीके होते हैं। एक तो आपको आपके मोबाइल में हार्डवेयर की प्रॉब्लम मिलेगी, एक आपको सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स अपने मोबाइल को शॉप पर ले जाने से पहले आपको अपने जो मोबाइल की अंदर की सेटिंग है उसको चेक कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स वो सेटिंग क्या होती है मैं आज आपको बताने वाला हूँ। और हमारी आज की वीडियो भी बहुत छोटी होने वाली है, सिर्फ इसी प्रॉब्लम पर। तो उसके लिए हमें जाना होगा अपनी सेटिंग पर फ्रेंड्स जाने के बाद हमें जाना होगा अपने ये जो ऑप्शन दिखता है कनेक्शन के नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन का, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका जो साउंड का वॉल्यूम है वो यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको देखना है, चेक करना है। यहाँ देखिए, आप देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल का जो वॉल्यूम है वो मैंने फुल रखा हुआ है, वो बिल्कुल ओके है। जो साउंड है वो बिल्कुल ओके है। और यहाँ से आप अपनी रिंगटोन्स के माध्यम से भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप चेक करने के बाद आपको आना है बैक, और बैक आने के बाद आपको जाना होगा आपकी डिवाइस केयर में आने के बाद आपको करना कुछ नहीं है। नीचे ऑप्टिमाइज का बटन शो होगा, आपको ऑप्टिमाइज पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको कोई बग वगैरह या कुछ भी इस तरह का अगर कोई प्रॉब्लम होगी वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। ये करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको जाना होगा सॉफ्टवेयर अपडेट पर। सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाने के बाद आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये दिखा देगा चेकिंग फॉर अपडेट्स। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा जो मोबाइल है वो अप टू डेट है। अगर आपका नहीं होगा तो आपको ये अपडेट कर लेना है। अगर फिर भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती फ्रेंड्स, तो उसके बाद आपको जाना होगा अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको जाना होगा नीचे रीसेट में जाने के बाद आपको रीसेट सेटिंग में जाना होगा। रीसेट सेटिंग में जाने पर आपको अपनी सारी मोबाइल की ये सेटिंग रीसेट कर देनी है। इसमें जो आपके ऐप्स हैं उनकी सेटिंग उस तरह से हो जाएगी, आपके मोबाइल की सेटिंग उस तरह से हो जाएगी। जब आप कोई नया मोबाइल ख़रीदते हैं तो आपको पहले जैसी जो सेटिंग मिलती है बिल्कुल वैसे ही। अगर कोई सेटिंग की वजह से अगर आपके मोबाइल में कोई साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो फ्रेंड्स वो आपके जो मोबाइल का स्पीकर हो सकता है उसकी वजह से वो प्रॉब्लम आ सकती हैं। तो उसके लिए आपको जाना होगा शॉप पर। तो फ्रेंड्स मेरे को बस आज की वीडियो में इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।